6 साल पुराना क्लासिक 350 का रेस्टोरेशन का पार्ट 1। बहुत दिन से सोच रहा था कि क्लासिक को स्टैंडर्ड में कन्वर्ट करवाना है। आज हम निकल कर आ चुके हैं कन्वर्ट करवाने और साथ में रिस्टोर भी करवा देंगे। लाने के बाद मैकेनिक देखकर बोले कि बहुत ज्यादा इसमें पटाखा फोड़ा गया है। तो अभी मैं और मैकेनिक साहब निकल चुके हैं पार्ट्स लाने के लिए। साथ में हमने बुलेट का पीछे का मार्केट का भी चीज ले लिए। पूरा बाइक खोला जा चुका है, अभी इंजन खोला जा रहा है। तो यह देखिए पटाखा करने से क्या होता है। इसलिए बड़े बुजुर्ग लोग बोलते हैं कि बुलेट से पटाखा नहीं मारना चाहिए। पूरा बाइक खुल जा चुका है और कल वीडियो का पार्ट 2 आने वाला है, तो आप लोग सभी लोग सब्सक्राइब कर देना और वीडियो